अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मिस्टर सहावत यूट्यूब चैनल च दोस्तों अज साढ़े को टीवी आया वे। मसला की है, मैं पावर दे दी है तो थोड़े सामने मसला आंदा वे। की मसला आया वे दोस्तों, मसला आया वे कि आवाज़ नहीं दे रहा है। बकाया बिल्कुल टीवी ठीक काम कर रहा है, तस्वीर डिस्प्ले भी बिल्कुल ठीक है। मसला है सिर्फ आवाज़ नहीं दे रहा है। मैं ये भी लाना वा वीडियो सिग्नल दे दिता है, कहते कि आवाज़ नहीं आ रही सानू है। बिल्कुल सिर्फ अगे डिस्प्ले आ रहा है पर आवाज़ नहीं है। आवाज़ भी फुल है। मैं टीवी ओपन करना वा तो चेक करने की मसला इन्हू आया वे। मैं टीवी ओपन कर लिया, इन्हें बैक कवर मैं ला लिया वे। मैं किट थोड़ी बाहर कढ़ के तो मैं ग्रिप लाना वा। ग्रिप ला के तो फिर चेक करने साउंड स्पीकर की ग्रिप है, स्पीकर की ग्रिप है इन्होंने स्पीकर की। एल इतने साढ़ा आई सी लगे, मैं आई सी विखाना तुहानू। एल आई सी लगे साउंड का, यह साउंड वाला आई सी है। तो असी आई सी नू चैक करने तो पहला स्पीकर चैक करने कि साढ़े स्पीकर च मसला आ रहा है कि आई सी च मसला है। मैं लाना अगर मैंने 0 रीडिंग शो होती है तो फिर साढ़े स्पीकर ठीक होने ने। फिर सू कोई शे रीडिंग कोई शे शो नहीं हुई है, यानी साढ़े स्पीकर ही ख़राब ने, जिहड़ी वजह आवाज़ नहीं आ रही है। मैं स्पीकर बाहर कढ़ लेने, असी फिर दोबारा चैक करने स्पीकर दोवां दी रीडिंग कि साढ़े दोनों स्पीकर खराब हुए हैं कि एक खराब है। सानू कितने रीडिंग आती है वेख्या, रीडिंग सानू कोई शे शो नहीं की। रीडिंग इन्हें 0 रीडिंग शो कर रहा, इन्हें सानू कोई दसिया नहीं है। अगर कोई बीप कोई शे आवाज़ नहीं आई है। स्पीकर साढ़े बिल्कुल खराब निकले ने। उस इन्होंने स्पीकर कहीं ठीक करना हमें इस वीडियो वेख लवे असी ए स्पीकर किस तरह करके ठीक करने हैं। तो सब तो पहले सानू असी इहदे कनैक्शन वेखने होंदे। साढ़े जिहड़े कनैक्शन लगे ने तार दे साढ़े भी खराब हो सकते हैं। जो कनैक्शन नज़र आ रहे हैं फिर इन्नी तसली करने कि इनका मसला है कि इन्ना अगे कनैक्शन का मसला है। तो चैक करने 0 रीडिंग शो होती है कि नहीं होती है। सानू इस पॉइंट की रीडिंग शो हुई है, वो साढ़ा पॉइंट ठीक है। साढ़ा भी पॉइंट ठीक है, यानी साढ़े एस स्पीकर के पॉइंट सही ने। साढ़े पॉइंट निकले साढ़े ठीक ने। दूसरे दे भी चैक कर लें, साढ़े एस दे भी ठीक ने, वो भी साढ़ा ठीक है, भी साढ़ा ठीक है। साढ़े दोनों पॉइंट ठीक ने। असी हुण अगले कनैक्शन चैक करने अज साढ़े इन्ना किहड़े कनैक्शन च मसला आ रहा है। दोनों स्पीकर कनैक्शन ने असी जरा इहदे कनैक्शन साढ़ा एक खराब निकले कनैक्शन। एक साढ़ा स्पीकर एक कनैक्शन खराब है, कोई डिसकनैक्ट होया असी जंपर ला के ना कनैक्शन करना में। दूसरा स्पीकर साढ़ा भी कनैक्शन एक खराब सी, मैं तुहानू विखाना वा। इहदा भी एक स्पीकर का कनैक्शन खराब होया, कनैक्शन खराब है। शायद तुहानू नज़र ना आवे है, इन्हें 2 कनैक्शन खराब ने। मैं फिट कर लवां जरा इन्होंने, मैं फिट कर दी तो मैजिक ला दी है। मैं तुहानू रीडिंग भी चैक करवाना। मैं हुण सानू मीटर ने की रीडिंग शो करवाई है। फिटिंग बिल्कुल कर दी, मैजिक जरा सुग्गी हुई है। असी जरा दोबारा रीडिंग चैक करने सानू रीडिंग की आई है। मीटर मैं 20 की रेंज रखे हुए, रीडिंग चैक करिए। दोस्तों रीडिंग आ गई है, 5.5 की रीडिंग इन्हें शो करवाई है। दूसरे साइड सूँ रीडिंग इन्हें शो करवाई 5.7 की, यानी साढ़े स्पीकर बिल्कुल ठीक ने। मैं जरा फिट कर लूँ स्पीकर टीवी फिर वेखने। मैं स्पीकर में फिट कर दिते हैं बिल्कुल, तो फिटिंग मैं कर दी है बिल्कुल। मैं पिन भी ला दी बिच, ग्रिप भी लग गई है। मैं जरा पावर देना वा, पावर दे के चैक करने कि साड़ा मसला निकल गया वे कि अरे तक नहीं निकलिया है। या पावर देने तो एक डिस्प्ले लिया के कोई सॉन्ग ला के चैक करने जी कि साड़ा मसला निकलिया वे कि नहीं निकलिया है। मैं ए भी दूजी ऑडियो वीडियो मैं पिन ला दी है। असी जरा हम वेखने जी साड़ा अगे आवाज़ आती कि नहीं आती। साड़ी आवाज़ आ गई बिल्कुल ठीक, यानी साढ़े स्पीकर ही खराब निकले, जो मसला आया वो तो ठीक काम कर रहे हैं। साढ़े बिल्कुल टीवी ठीक हो गया। अच्छा दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो तुम लाइक कर दो, साढ़े चैनल सबसक्राइब कर लो। मेरे नैक्सट वीडियो खुदा हाफिज़।